जंगल में चुनाव। एक बार की बात है, घना जंगल था। जंगल में कई सारे जानवर रहते थे, सब मिलजुल कर रहते थे। उसी जंगल में ढोलू नाम का एक बंदर रहता था, जो अपने आप को बड़ा ही होशियार और बुद्धिमान समझता था। एक दिन ढोलू जंगल में घूम रहा था कि तभी उसकी नजर जंगल के राजा शेर पर पड़ती है, जो अपनी गुफा के बाहर आराम कर रहा था। ये देखकर ढोलू अपने मन में सोचता है, इस महाराज के तो बड़े मजे हैं। जंगल का राजा क्या बन गया, ये तो अपने आप को बड़ा ही तीस मार खा समझता है, ना अकल और ना शक्ल। अरे मुझे देखो, मैं एक बार मुस्कुरा दूं तो सारी दुनिया मुझ पर फिदा हो जाती है। मुझ जैसा खूबसूरत तो इस पूरे जंगल में कोई भी नहीं है। अगर इस जंगल में इंसानों की तरह चुनाव होते तो मैं ही इस जंगल का राजा होता। वो अपने आप में सोच रहा था कि तभी उधर से गुजर रही हथनी ढोलू को देखकर बोली, अरे ढोलू, क्या हुआ? किस सोच में डूबा हुआ है? क्या बताऊं हथनी मौसी, अगर मैं कुछ कहूँगा तो कहोगी कि पागल हूँ। वैसे अगर देखा जाए तो मैं पागल नहीं हूँ, तुम सब लोग पागल हो। अरे ढोलू, तेरा क्या मतलब है? मतलब तो साफ है। अब देखो, तुम मेरे एक छोटे से सवाल का जवाब दो। इस जंगल में सबसे ताकतवर कौन है? अरे ढोलू, तू क्या ऐसे उटपटांग सवाल करता है और ऊपर से कहता है कि तू सबसे बड़ा होशियार है। अरे इस जंगल का बच्चा बच्चा जानता है कि जंगल में सबसे ताकतवर तो मैं ही हूँ। हाँ, तो फिर तुम जंगल की रानी क्यों नहीं बनती? बार बार वो शेर ही जंगल का राजा क्यों बनता है? देखो, तुम्हें अच्छा लगे या बुरा, मैं तो चाहता हूँ कि तुम ही इस जंगल की रानी बनो। हाँ ढोलू, तेरी बात में तो दम है, पर शेर के रहते ऐसा कैसे मुमकिन है? हम जंगल में चुनाव करेंगे, मेरा वोट तो मैं तुम्हें ही दूंगा। इस तरह से ढोलू हथनी के मन में रानी बनने का लालच भर देता है और वहाँ से चला जाता है। रास्ते में उसे लोमड़ी मिलती है। वो उसे रोकते हुए कहता है, अरे लोमड़ी, कैसी हो? दोस्त, तुम्हें पता है, अगर होशियारी का कोई दूसरा नाम होता तो वो तुम्हारा ही नाम होता। तुम जैसा होशियार और चालाक तो इस पूरे जंगल में कोई नहीं है, इसीलिए तो महाराज तुम्हें अपना मंत्री मानते हैं। लोमड़ी अपनी तारीफ सुनकर खुशी से फूल ही नहीं समा रही थी। अरे बस बस ढोलू, तू भी ना। वैसे लोमड़ी, तू खुद जंगल की रानी क्यों नहीं बनती? अगर जंगल में चुनाव होते तो मैं तो अपना वोट तुझे ही देता। वो लोमड़ी के मन में भी चुनाव का लालच डाल देता है और आगे निकल जाता है। आगे उसे हिरन मिलता है। हिरन से भी वो यही सारी बातें करता है जो उसने लोमड़ी से की थी। अरे ढोलू, ये चुनाव नाव तो मैं नहीं जानती और ना ही मैं जानना चाहती हूँ। मैं इन झंझटों से दूर रहना चाहती हूँ। अगर ये बात महाराज को पता चल गई ना तो वो मुझे जान से ही मार डालेंगे। हाँ, तू चुनाव में खड़ा हुआ तो मेरी सारी बिरादरी तुझे ही वोट देगी। ये सुनकर ढोलू खुश हो जाता है। धीरे धीरे ये बात उड़ती हुई जंगल के राजा के पास पहुंचती है और जब उन्हें ये बात पता चलती है तो वो सारे जानवरों की एक सभा बुलाता है और कहता है, देखो साथियों, मैंने सुना है कि तुम सब जंगल में चुनाव करना चाहते हो। हाँ, इस जंगल में सबसे ताकतवर मैं हूँ, इसलिए चुनाव के जरिए मैं इस जंगल की रानी बनना चाहती हूँ। अरे तुम क्या रानी बनोगी? अगर दुश्मन कोई तुम्हारे सामने आ जाए तो तुम तेजी से भाग भी नहीं सकती। तुम क्या जंगल की रानी बनोगी? हाँ, बड़ी आई मुझ में खोट ढूंढने वाली। वैसे तू रानी बनकर क्या करेगी? दुश्मन सामने आया तो सबसे पहले तू ही दुम दबाकर भागेगी। यूं वो सब एक दूसरे से बहस में लग जाते। उन सब के बीच तू मैं शुरू हो जाती है। शेर ये सब आराम से बैठकर देख रहा था। तभी वहाँ बाज आता है, महाराज रक्षा कीजिए, जंगल में शिकारी आए हैं, वो कभी भी इस ओर आ सकते हैं। ये सुनकर सारे जानवर एकदम से चुप हो जाते और एक दूसरे का चेहरा देखने लगते हैं। देखो बाज, अब मैं इस जंगल का राजा नहीं हूँ और ना ही ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उन शिकारियों का सामना करूँ। शेर ये बोल ही रहा था कि ढोलू अपने मन में सोचता है, अरे भाड़ में जाए चुनाव, मुझे पहले अपनी जान बचानी होगी। और ये सोचकर ढोलू वहाँ से दौड़ जाता है। इसके बाद शेर हथनी से पूछता है, हथनी, जाओ जाकर शिकारियों का सामना करो। अरे महाराज, मेरे पास शरीर तो है पर अकल नहीं। अगर अकल होती तो मैं उस ढोलू की बातों में नहीं आती। महाराज, मुझे माफ कर दीजिए और हमें बचा लीजिए। शेर इसके बाद लोमड़ी से पूछता है, लोमड़ी, तुम्हारा क्या कहना है? महाराज, मैं होशियार जरूर हूँ, पर शिकारियों को देखकर मुझे भी मेरी नानी याद आ जाती है।
मुझे नहीं लड़ना चुनाव, मैं चली अपनी जान बचाने। यूं लोमड़ी भी वहां से भाग जाती है। जैसे ही शेर देखता है कि शिकारी उनके करीब आ रहे हैं, वो जोर से दहाड़ मारते हुए उनके आगे जाता है और शेर की दहाड़ सुनकर सारे शिकारी डर के मारे भाग जाते हैं।